चैनल अगेन। दोस्तों, आज का ये व्लॉग कुछ अलग है। जैसे कि आपको मैंने बताया था मेरे पिछले व्लॉग में, वो थ्रशिंग वाला और राइस वाला थ्रशिंग वाला जो व्लॉग बनाया था उसमें आपको बताया था। तो दोस्तों, आज का व्लॉग है हार्वेस्टर वाला। तो चलिए बिना किसी देरी के